नमस्कार, मैं कुसुम, आप देख रहे हैं राजस्थान धड़का न्यूज। ब्यावर शहर से 7 किलोमीटर दूर अरावली पर्वतमाला में छोटा सा एक गांव चांग आस्था का प्रतीक बना। खांसी वाला पत्थर। अरावली पर्वतमाला क्षेत्र में छोटा सा गांव चांग में प्राचीन काल से लोगों की आस्था बनी खांसी वाला पत्थर। ऐसी मान्यता है कि जिनको कुकर खांसी हो जाती है वह लोग यहां पर आकर प्राचीन पत्थर पर अपनी मनोकामना पूर्ण होने पर नारियल अगरबत्ती खांसी वाले पत्थर पर चढ़ावे के रूप में दिया जाता है। खांसी वाले पत्थर में कुदरत से ही चौकोर गड्ढा है, उसमें से बच्चे, बड़े व व्यक्ति निकलते हैं। ऐसी मान्यता और परिक्रमा करने मात्र से खांसी ठीक हो जाती है। ब्यूरो रिपोर्ट अशोक कुमार माली। पत्थर की परिक्रमा या उसमें से 7 बार बाहर निकलने के बाद खांसी बच्चों की, बड़ों की बंद हो जाती है। तो आज हम भी इस प्राचीन स्थान पर आए हैं। बाबा, ये बताइए कि जो लोगों की मान्यता है, तो ये कितने साल पुराना यह स्थान है यहाँ पे? मैं तो यहाँ का यहाँ ही देख रहा हूँ। ये मैं जहाँ जन्म हुआ पहले का ही है। आपके जन्म से पहले का ही है? अंदाजन कितने साल हो जाएंगे इनको? इनको तो बहुत पुराना है, पहले से ही है। ब्यावर बसा जब का है। ब्यावर बसा जब का है? हाँ। इनकी मान्यता है कि ब्यावर बसा है जब से ही ये स्थान बना हुआ है। और कई लोगों की मान्यता, और कई लोगों से बच्चे ठीक भी होते हैं, बड़े बड़े लोग भी आते हैं यहाँ पे। खांसी हो जाती है उनको, जैसे मारवाड़ी में बोलते हैं खुलखिला खांसी, वो ठीक हो जाती है बच्चों के। इनकी ऐसी मान्यता है। और गांव में वो लोग भी आते होंगे यहाँ पे? गांव के भी आते हैं, ब्यावर के सब आवे। ब्यावर में आता गाँव का भी छोटा आवे ही है सब। ये आपकी यह तहसील कौन सी लगती है? तहसील रायपुर। ये रायपुर तहसील में है, पाली, जिला पाली के अंदर। पता है कि जिन बच्चों को या बड़ों को खांसी वगैरह हो जाती है, तो इस पत्थर द्वारा निकलने के बाद में वो खांसी ठीक हो जाती है। तो यहाँ के रहवासी से अपन कुछ जानकारी लेते हैं। मेरा नाम संपतराज सैन निवासी चांग है। ये खुलखिले ब्यारू के नाम से प्रसिद्ध है। ये बहुत प्राचीन, हमारा जन्म हुआ उसी टाइम से हम इसी को ऐसे देख रहे हैं। ये चौकोरनुमा एक पत्थर है, उसके बीच में छेद है। उसके बच्चा या बुढ़ा आदि कोई भी आदमी उसके अंदर होकर निकलता है तो उसकी खांसी रुक जाती है और पुराने कपड़े उतार दिए जाते हैं। ये बड़ी पहाड़ी क्षेत्र के नीचे है, लेकिन आसानी से आना जाना हो जाता है। बहुत से यात्री आते हैं। यहाँ पूजा कोई खर्च नहीं है, छोटा खर्चा है। नारियल अगरबत्ती रोड वगैरह चढ़ाए जाते हैं और अपनी मन्नत पूरी हो जाती है बाबा की। ऐसी भी मान्यता है कि इसमें चाहे कितना बड़ा आदमी हो, चाहे कितना छोटा आदमी, इस पत्थर से आराम से निकल सकता है? हाँ, बिल्कुल निकल सकता है। ये कुदरत की देन है, अपने आप निकल सकता है बड़ा आदमी भी।